This is our patient Sushma Bali, 69-year-old female. She came to us from casualty in a very bad shape. She had a saturation of just 68%. We immediately put her on BiPAP and we took consent for mechanical ventilation also. Gradually patient improved, antibiotics were started, antifungals were added, and see today she has a smiling face and she'll be shifted to ward on BiPAP support, and she'll be requiring BiPAP at home also. So I am happy, our team is very happy. This is good for Kailash Hospital, this is good for ICU. Thank you. मेरा नाम प्रदीप कुमार बाली है और मेरी वाइफ का नाम सुषमा बाली है। मेरी वाइफ को 22 फरवरी से थोड़ा ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही थी। इसके लिए हमने डॉक्टर सुधीर गुप्ता को ओपीडी में दिखाया। उन्होंने कुछ टेस्ट लिखे और कार्डियोलॉजिस्ट की ओपिनियन भी मांगी। मैंने टेस्ट करवाए, कार्डियोलॉजिस्ट को दिखाया, कार्डियोलॉजिस्ट ने भी कुछ टेस्ट लिखे। वो टेस्ट करवाने के बाद मैंने दोनों डॉक्टर की अपॉइंटमेंट ली 28 की, बट 27 इवनिंग को ही मेरी वाइफ को ब्रेथलेसनेस हो गई और सांस लेना मुश्किल हो गया। तो हम उन्हें लेके कैलाश हॉस्पिटल के एमरजेंसी वार्ड में आए। एमरजेंसी में उन्होंने उनकी जब ऑक्सीजन चेक की तो ऑक्सीजन लेवल अबाउट 64 था। उन्हें एकदम एडमिट करके आईसीयू में ट्रांसफ़र किया गया। उन्हें लेके आईसीयू में आए। आईसीयू में डॉक्टर और स्टाफ बहुत हेल्पफुल था। उन्होंने एकदम उन्हें ऑक्सीजन पर लगाया और ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। आस्ता आस्ता वाइफ मेरी इम्प्रूव करने लगी और तकरीबन 10 दिन रहने के बाद अभी वापस इनको वार्ड में भेज रहे हैं। इनको मेरे को बाईपैप मशीन अरेंज करने के लिए बोला, जो मैंने अरेंज किए। डॉक्टर और स्टाफ इतने अच्छे थे कि उन्होंने कहा कि हम अभी डिस्चार्ज नहीं करेंगे जब तक हम मशीन को हॉस्पिटल में चेक ना कर लें। तो एक दिन उन्होंने आईसीयू में चेक किया और अभी वार्ड में शिफ्ट कर रहे हैं। वार्ड में एक दिन और चेक करेंगे, फिर डिस्चार्ज करेंगे। मेरी वाइफ बहुत ही बिल्कुल ठीक हो गई है और मैं डॉक्टर अनूप अग्रवाल और डॉक्टर सुधीर गुप्ता चेस्ट स्पेशलिस्ट का बहुत धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मेरी वाइफ का बहुत ध्यान रखा और पूरे स्टाफ और सपोर्टिंग स्टाफ सब ने बहुत अच्छी तरह देखभाल की, जिससे मेरी वाइफ बहुत जल्दी रिकवर हो गई है और वार्ड में शिफ्ट हो रही है। मैं डॉक्टर अनूप अग्रवाल जो आईसीयू के इंचार्ज है उनका खास करके धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मेरी हर स्टूपिड से स्टूपिड इंक्वायरी को भी स्माइलिंग फेस से रिप्लाई किया और पूरा मुझे समझाया। थैंक यू।